होली खेले जाए गोरी गाँव में, रंग लगा दी तो तोहर गोराया। गब्बर, एक बार मेरे हाथ खोल दे, इन्हीं हाथों से तेरा गला दबाऊंगा। पर ठाकुर, तेरा तो हाथ नहीं है। पर हमारे हाथ तो है गब्बर। जय वीरू, मुझे पता था तुम दोनों मुझे बचाने जरूर आओगे। अबे बुड्ढे ठाकुर, हम तुम्हें नहीं बसंती को बचाने आए हैं। बसंती को यहाँ से ले जाने से पहले तुम दोनों को मेरी लाश से गुजरना पड़ेगा। माँ कसम, गब्बर मजाक नहीं कर रहा। छोड़ दे बसंती को, वरना गोली मार दूंगा। अगर माँ का दूध पिया है तो चला गोली। जय वीरू, मार दे गब्बर को गोली। हाँ चला। ठाकुर से